हेलो गाइस, अगर आप 3D प्रिंटिंग करते हैं तो आप सभी लोग जानते होंगे डुअल का फिलामेंट के बारे में, क्योंकि आजकल मार्केट में बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है और ये हमारे बजट से कुछ ज़्यादा ही बाहर। तो बेसिकली ये हमारा एक जुगाड़ है जो कि है 1.75 mm का स्पाइरल, जिसकी थिकनेस हमारे फिलामेंट जितनी ही है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं। बस आपको करना इतना है, 50% प्रिंट होने के बाद आपको फिलामेंट दूसरे कलर वाले फिलामेंट से चेंज कर देना है। तो एंड में आपको मिलेगा ये डुअल कलर फिलामेंट। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसकी टेस्टिंग। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो।